तो हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। तो बढ़िया ही होगे, आई होप आप लोग अच्छा ही होगे। तो गाइस आज हम लोग करने जा रहे हैं एडवांस बटरफ्लाई हेयर कट, जिसको कहते हैं एडवांस लेयर्स, ठीक है, मल्टी लेयर्स जिसको बोलते हैं। तो गाइस आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ इस वीडियो पे, और वीडियो में ज़रूर बनी रहिए। वीडियो को छोड़ के जाओगे आप लोगों को कुछ नहीं पता लगेगा। और जहाँ अगर आप लोग इस वीडियो में नए हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना गाइस, ठीक है, और फुल सपोर्ट दिखाइए और कमेंट भी कर देना। तो गाइस हम लोग करने जा रहे हैं फर्स्ट वन लेंथ। तो वन लेंथ हम लोग इसलिए करते हैं क्योंकि हम लोगों को पहले लेंथ हमको क्लाइंट को दिखाना पड़ता है, आपको कितना शॉर्ट करना है, ठीक है। तो इन क्लाइंट के बहुत लाइट हेयर थे तो इनको वॉल्यूम चाहिए, तो हम लोग वॉल्यूम के लिए हम लोग मल्टी लेयर्स, और इसको आप लोग बोल भी सकते हो एडवांस बटरफ्लाई हेयर कट, ठीक है। एक्चुअली सब लोग यही बोलते थे बटरफ्लाई, अब हम लोग ने एडवांस भी निकाल दिया है। तो अब लोग इसमें से करने जा रहे हैं रेडियल सेक्शन निकालना है और ऊपर हॉर्सशू सेक्शन। तो हॉर्सशू सेक्शन को हमने क्रिएट करने के हम लोग ने गाइडलाइन क्रिएट करना है, ठीक है। गाइडलाइन क्रिएट करना है, आप लोग ने इसको 90 डिग्री पे लेके जाना है और इसी की गाइडलाइन को क्रिएट करना है। आप लोग इस वीडियो पे देखिए गाइस, ठीक है। तो लास्ट के वीडियो में आपको बताऊँगा कैसा था कैसा नहीं था, ठीक है। तो आप लोगों को मैं पूरा टोटली, और हमेशा याद रखना जब भी क्लाइंट को हेड वॉश करना ही पड़ेगा क्योंकि हमारे बहुत अच्छे नीट हेयर कट्स रहते हैं, ठीक है गाइस। और मेरा इंस्टाग्राम भी है तो प्लीज़ इंस्टाग्राम में फॉलो करिए, ठीक है, और डीएम करिए मुझे वहाँ पर अगर आप लोगों को कुछ भी डाउट्स हैं, ठीक है गाइस। और जैसे आप देख रहे हैं हम लोग ने गाइडलाइन कर दिया है। तो गाइडलाइन करने के बाद हम लोग ने बैक साइड जो हमारे वो है, तो आपको टीबीटी सेक्शन निकालने हैं, तो इसी को गाइडलाइन को फॉलो करना है, ठीक है गाइस। और वीडियो पे बने रहिए गाइस, और वीडियो को छोड़ के जाओगे आप लोगों को कुछ नहीं पता लगेगा, ठीक है गाइस। तो आपको लास्ट में मिलते हैं। See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. तो गाइस, तो हमारा ये फाइनल लुक है। तो देखो कितना अच्छा लगा, और क्लाइंट को भी बहुत अच्छा लगा। उसके बहुत अच्छे कटन बैंग्स भी आ गए हैं और बहुत अच्छे वॉल्यूम भी आ गए हैं। और हमेशा याद रखना, हमको नरिशिंग स्प्रे यूज़ करना है, जिससे हमारे अच्छा क्लासिक ग्लॉसी लुक आए, जिससे हमारे अच्छा लेयरिंग पैटर्न्स जो निकले। और जैसे आप देख रहे हैं, बैक साइड कितना मस्त हो गया है। और वीडियो में ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। थैंक यू गाइस।